احمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ناظرین پروگرام شهر رمضان کے سلسلے میں حاضر خدمت ہوں۔ گزشتہ پروگرام میں ہم نے گناہوں کی معافی کے بارے میں بات کی تھی۔ گناہ کیا ہیں؟ گناہ دراصل انسانوں کی غلطیوں کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے، یعنی ہر غلطی اور ہر گناہ انسان کے لیے وبال جان ہے، کیونکہ انسان جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اگر وہ اپنے لیے کانٹے بوئے تو کانٹے ہی کاٹے گا۔ تو اگر کوئی شخص گناہوں سے توبہ نہیں کرتا تو وہ دراصل اپنی آخرت کے لیے ایک بہت بڑی سزا تیار کر رہا ہے۔ لیکن جس انسان کو اس سزا کا احساس ہو جائے وہ لازمی طور پر ان گناہوں سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے گا، اپنی اصلاح کی کوشش کرے گا اور اپنے تمام اعضاء کو گناہوں سے بچانے کی فکر کرے گا، کیونکہ ہمارے اعضاء سے بھی سوال کیا جائے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، کہ بے شک کان، آنکھ اور دل، ان سب سے بھی سوال کیا جائے گا۔ یعنی کانوں سے بھی پوچھا جائے گا کہ وہ کیا سنتے رہے، آنکھوں سے بھی پوچھا جائے گا وہ کیا دیکھتی رہی، اور دل کس چیز کی آماج گا رہا، دل میں ہر وقت کیا خیالات رہے، انسان کی محبتیں کیا تھیں، نفرتیں کیا تھیں، اس کی سوچ کیا تھی۔ تو اگر انسان کے اعضاء کا بھی حساب ہونا ہے، ان سے بھی سوال ہونا ہے، تو پھر ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان ایسے شعور کے ساتھ روزہ رکھے اور روزے کے حقیقی مفہوم اور حقیقی مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے صرف پیٹ کا نہیں ان تمام اعضاء کا بھی روزہ رکھے، یعنی دوسرے لفظوں میں ان اعضاء کو گناہوں سے بچائے۔ عبد الرحمن بن الجوزی نے روزے کی جو تین اقسام بیان کی ہیں ان میں سے خاص روزہ وہ روزہ قرار دیا جس میں انسان تمام جسم کا روزہ رکھتا ہے، یعنی تمام اعضاء اس کے روزہ رکھتے ہیں۔ یعنی انسان جب اس کے اندر ایک شعور جاگتا ہے، اس کے اندر تقویٰ پیدا ہونے لگتا ہے، تو وہ اپنے پورے اعمال اور سارے اعضاء کا جائزہ لیتا ہے کہ وہ ان کو کس کام میں لگا رہا ہے۔ تو ہمیں اپنی آنکھوں، اپنے کانوں، اپنے دل، اپنی زبان، ان تمام چیزوں کی حفاظت کرنا ہے رمضان کے اندر، اور پھر پورے 30 دن اس کی پریکٹس کرتے کرتے سال کے باقی دنوں میں بھی اپنے ان اعضاء کو گناہوں سے بچاتے رہنا ہے۔ روزہ ایک سچے انسان کے لیے ایک ریمائنڈر ہوتا ہے، اور کس بات کا ریمائنڈر؟ کہ وہ اللہ کی بنائی ہوئی دنیا میں رہ رہا ہے اور وہ خود اس دنیا کا مالک نہیں ہے، اس دنیا کا مالک کوئی اور ہے، اور جو مالک ہے اسے اسی کی مرضی کے مطابق ہی کام کرنا ہے۔ اگر وہ مالک کی مرضی کی بجائے اپنی مرضی کرنے لگتا ہے اور اپنے سارے اعضاء کو اپنی مرضی کے تابع کرنے لگتا ہے تو اصل مالک کے ہاں یہ چیز قابل قبول نہ ہوگی، اور جب وہ مالک سے ملاقات کرے گا تو اس وقت اس کا شدید محاسبہ کیا جائے گا۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی تمام حرکات و سکنات کو اصل مالک کی مرضی کے مطابق کر لیں۔ روزہ ہمیں پیوریفیکیشن کا ایک موقع فراہم کرتا ہے۔ اس پیوریفیکیشن کا حصہ یہ ہے کہ ہم اپنے تمام اعضاء کو گناہوں سے پاک کریں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلی چیز انسان کی نگاہ ہے۔ امام غزالی کہتے ہیں کہ پہلا ادب یہ ہے کہ نظر نیچی رکھو، یعنی نگاہ کو گناہوں سے بچانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ نظر کو ایسی چیزوں کی طرف مت ڈالو جو اللہ کو ناپسند ہے، جن چیزوں کی طرف دیکھنے سے دل بھٹکتا ہو اور اللہ کی یاد سے غفلت طاری ہو ان کو نہ دیکھو۔ یعنی ایسی چیزوں کو دیکھنے سے پرہیز کرو کہ جس سے دل میں غفلت آ جائے
और गफलत तो तकवा के बिल्कुल बरक्स है। अगर गफलत आ गई तो फिर इंसान के आमाल दुरुस्त हो ही नहीं सकते। इस सिलसिले में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को देखते हैं। आपने फरमाया, तीन अफराद की आंखें क़यामत के दिन आग को न देखेंगी। वो आंख जो अल्लाह के डर से रो पड़ी, वो आंख जिसने अल्लाह के रास्ते में पहरा दिया, वो आंख जिसने अल्लाह ताला के हराम करदा उमूर से नज़रों की हिफाजत की, यानी जिन चीज़ों को देखने से अल्लाह ने मना किया है उनसे मना हो गई, दोबारा उधर निगाह उठाकर न देखी। फिर इसी तरह निगाह के साथ साथ इंसान को अपने कानों की हिफाजत भी करना चाहिए। इस सिलसिले में इमाम गजाली कहते हैं कि कान को बुरी बात सुनने से रोको, उसकी जिन बातों का ज़बान से निकालना हराम है उनका सुनना भी हराम है। यानी गीबत करना अगर हराम है या झूठ बोलना हराम है, तो फिर झूठ का सुनना और गीबत का सुनना और इसी तरह बाकी गुनाह की बातों का सुनना भी हराम है। इस वजह से अल्लाह ने कानों से झूठ सुनने वालों और हराम माल खाने वालों का साथ ज़िक्र फरमाया है, यानी समाउन लिलकदब अक्कालून लिलसहब, कि वो लोग झूठ के सुनने वाले हैं और हराम माल खाने वाले हैं। क्योंकि जब इंसान अपने एक उज्व की हिफाजत नहीं करता तो दूसरे की हिफाजत भी मुश्किल हो जाती है। जिस दिल में अल्लाह का तकवा होता है उस इंसान का मिजाज न सिर्फ ये कि हराम और गुनाह की बातों में दिलचस्पी नहीं लेता, बल्कि फजूल गुफ्तगू और लग़ से भी एराज बरतता है। कुरान मजीद में अल्लाह सुबहान तआला जन्नतुल फिरदौस में जाने वालों की सिफात बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि वल्लज़ीनहुम अनिल लग़्वि मुअरिदून, कि वो लोग जो लग़ से एराज बरतते हैं। लग़ हर उस चीज़ को कहा जाता है जिसका न दुनिया में कोई फ़ायदा है और ना ही आखरत में, यानी बेहुदा कलाम, फजूल बातें जिनका कोई मकसद नहीं होता, जिससे कोई नतीजा नहीं निकलता, जिससे किसी को कुछ फ़ायदा नहीं पहुंचता। लिहाजा हम सब के लिए लाजिम है कि रोज़े की हालत में अपने कान को भी उन तमाम चीज़ों से महफूज रखें जिनसे महफूज रखने के लिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। इसी तरह कानों के साथ साथ ज़बान भी, इंसान के बहुत से गुनाह ज़बान से होते हैं। ज़बान अगर फिसलती है तो उससे इंसान के ज़िंदगी भर के आमाल ज़ाया हो सकते हैं। इंसान की अक्लमंदी इसी में है कि वो सोच समझ कर बात करे। इमाम गजाली कहते हैं कि ज़बान से बेहुदा बात न करो, झूठ ना बोलो, गीबत ना करो, चुगली ना खाओ, फोहश गुफ्तगू ना करो, जुल्म की बात ना करो, झगड़ा ना करो, बात ना काटो, खामोश रहो, अल्लाह की याद में रहो, अल्लाह की किताब की तिलावत करो। यानी इंसान अपनी ज़बान से या तो अल्लाह का ज़िक्र करे या फिर इंसान किसी इंसान को फ़ायदा पहुंचाने वाली बात करे। एक हदीस में आता है कि जो कोई अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो वो अच्छी बात ज़बान से निकाले वरना खामोश रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन अमल ये है कि जब तुम दुनिया से रुखसत हो तो तुम्हारी ज़बान अल्लाह के ज़िक्र से तर हो। इंसान के अंदर जब तकवा आने लगता है तो वो कॉन्शियस हो जाता है अपने तमाम आमाल के बारे में और अपने जिस्म के एक एक उज़्व के बारे में, और वो अपना मुहासबा करता चला जाता है। अगर देखा जाए तो ये तमाम आज़ा एक अमानत भी हैं। हमारी आंखें, हमारे कान, अगर इनमें से कोई चीज़ थोड़ी देर के लिए भी काम करना छोड़ दे तो हम क्या कर सकते हैं? अगर हमारी निगाहों की बिनाई चली जाए तो हम कुछ देखने के काबिल ना रहें, दुनिया अंधेर हो जाए। अगर कान सुनना छोड़ दें तो हमारी बेबसी का आलम देखने के लायक हो, और इसी तरह बाकी आज़ा भी। लेकिन इन तमाम आज़ा से हम अल्लाह ताला का शुक्र उसी वक्त अदा कर सकते हैं जब हम इन सब को अच्छे कामों में लगाएं। तो हमने आँख, कान, ज़बान की बात तो की, थोड़ी सी बात दिल की भी हो जाए। दिल तमाम आज़ा का सरदार है। दिल फिज़िकली भी पूरे जिस्म को खून सप्लाई करता है, और इसी तरह अगर देखा जाए तो सारे आज़ा बेसिकली दिल की बात मानते हैं। जिस चीज़ को हमारा दिल चाहता है हमारी निगाहें वही देखने लगती हैं,
जो हमारा दिल चाहता है वही हमारे कान सुनते हैं, जो हमारा दिल चाहता है वही हम बोलते हैं, जो हमारा दिल चाहता है वही हम खाते पीते हैं। गोया हमारी ज़िंदगी में दिल की हुक्मरानी है। इस दिल की इस्लाह अगर हो जाए तो बाकी तमाम हालात की इस्लाह खुद ब खुद हो जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि खबरदार, जिस्म में एक लोथड़ा है, अगर वो दुरुस्त हो जाए तो सारा जिस्म दुरुस्त हो जाएगा। खबरदार, वो लोथड़ा दिल है। गोया दिल की इस्लाह पर बाकी तमाम आज़ा की इस्लाह का इन्हिसार है। दिल में अगर ईमान हो तो अल्लाह सुबहान तआला दिल को हिदायत दे देता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमन युमिन बिल्लाही यहदी कल्बहू, जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता है अल्लाह ताला उसके दिल को राह दिखा देता है, यानी सीधे रास्ते पे चला देता है, और अगर दिल सीधा हो गया तो बाकी चीज़ें भी सीधी हो जाएंगी। अब दिल के सीधा होने के लिए ये ज़रूरी है कि इंसान मुख्तलिफ इबादात के ज़रिए अपने आप की इस्लाह करे या दिल की इस्लाह करे। रोज़ा ख़ास तौर पर दिल की इस्लाह में और दिल के अंदर तक्वा लाने में एक अहम किरदार अदा करता है। इंसान जब अपनी दो बड़ी ख्वाहिशात यानी भूख और सेक्स को कंट्रोल करना जानता है या कर लेता है या उस पर काबू पा लेता है तो ये उसके इरादे की पुख्तगी की अलामत भी है। तो गोया उसने दिल की ख्वाहिशात के बरक्स अल्लाह की रज़ा को मुकद्दम रखा, यानी दिल चाह रहा है कि इंसान कोई मज़े मज़े का खाना खाए, लेकिन इंसान कहता नहीं मैं तो रोज़े से हूँ, कुछ नहीं खा सकता, और सिर्फ अल्लाह के डर से वो कुछ भी नहीं खाता। तो इस तरह दिल काबू में आ जाता है जब इंसान दिन में कई बार दिल की बात नहीं मानता और उसके मुकाबले में अल्लाह की बात मानता है। तो दिल की एक मुसलसल तरबियत हो रही होती है और दिल सीधा होने लगता है, और जब दिल सीधा होने लगता है तो बाकी आमाल भी दुरुस्त होने लगते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, किसी आदमी का ईमान दुरुस्त नहीं होता यहाँ तक कि उसका दिल दुरुस्त हो, और उसका दिल दुरुस्त नहीं होता यहाँ तक कि उसकी ज़बान दुरुस्त हो जाए। रोज़े की हालत में चूँकि हम अपनी ज़बान को भी कंट्रोल करते हैं, एक हदीस के मुताबिक इंसान लड़ाई झगड़े से परहेज़ करे और अगर कोई उससे लड़ने लगे या कोई उसको गाली दे तो वो कह दे कि इन निम्र उन साइम, कि मैं तो रोज़ादार हूँ, मैं आपके गलत बात का जवाब नहीं दूंगा। इस तरह रोज़े की हालत में ज़बान को दुरुस्त करने का मौका मिलता है। ज़बान दुरुस्त होती है तो दिल दुरुस्त होता है, दिल दुरुस्त होता है तो फिर इंसान का ईमान उसमें अच्छी तरह रासिख होता है, और जब ईमान दिल में आ जाता है, ईमान दिल में सज जाता है, ईमान खूबसूरत हो जाता है दिल में, तो फिर उससे बुरे ख्यालात और वसवसे और बाकी दीगर दिल की बुराइयां जो हैं वो भी दूर होने लगती हैं। मसलन दिल की खराबियों में सबसे बड़ी खराबी तो मुनाफ़त है, कि इंसान दिल में कुछ और रखे और ज़बान पर कुछ और हो या अमल में कुछ और हो। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन कहकर अल्लाह ताला ने मुनाफ़त की बीमारी को भी दिल की तरफ तवज्जो दिलाई कि वो दिल में होती है। तो जब दिल दुरुस्त होता है तो मुनाफ़त चली जाती है। इसी तरह दूसरे इंसानों के साथ ताल्लुकात में बिगाड़ आमतौर पर उस वक्त होता है जब हमारा दिल उनके लिए अच्छा नहीं होता, यानी दिल में अगर हसद है, बुग्स है, कीना है, किसी के लिए नफ़रत है, अदावत है, तो फिर हो नहीं सकता कि इंसान उसके साथ एहसान का बर्ताव करे। और रमज़ान तो हमें सबक ये देता है कि हम दूसरे इंसानों के साथ हमदर्दी का मामला करें, उनका ख़ास ख्याल रखें, जब खुद भूख का तजुर्बा करें तो दूसरे लोग जो भूखे हैं उनकी भूख का भी एहसास करें। लेकिन अगर इंसान के दिल के अंदर गिरह लगी हुई है, नफ़रत और अदावत है, तो फिर वो दूसरे इंसानों के साथ हमदर्दी नहीं कर सकता। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि हम वो तमाम चीज़ें इख्तियार करें कि जिससे दिल की इस्लाह हो सके। अगर देखा जाए तो दिल की इस्लाह दरअसल हमारी सोच की इस्लाह है, जज्बात की इस्लाह है, और जब इंसान कोई भी काम सोच समझ कर करता है और दुरुस्त सोच के साथ करता है, अच्छे जज्बात के साथ करता है, अच्छी नीयत के साथ करता है, तो उसकी इस्लाह होती चली जाती है। और अगर इंसान अपने दिल को आज़ाद छोड़ दे और उस पर किसी किस्म का कोई चेक ना रखे,
उस पर नज़र न रखे तो फिर इंसान बिगाड़ के रास्ते पर चल पड़ता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाह दिलों पर गालिब आने वाला है, यानी जब इंसान गलत काम करता है तो उसका असर दिल पर होता है, और अगर इंसान उसकी इसलाह नहीं करता, उसको साफ नहीं करता, तो फिर दिल मुतासर हो जाता है और एक गुनाह के बाद दूसरे गुनाह की तरफ चल पड़ता है। एक और हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन की तीन चीज़ें हराम हैं, उसका खून, उसका माल, और तीसरे ये कि उसके बारे में बुरा गुमान किया जाए। हम ज़रा सोचें कि एक दिन में हम कितने लोगों के बारे में क्या क्या सोचते हैं। क्या कोई दिन ऐसा खाली है इस बात से कि हम किसी के बारे में कुछ भी बुरा ना सोचें? ठीक है, कोई वसवसा तो आ ही सकता है, लेकिन बाकायदा उसको अपने दिल में जगह देना और फिर उस पर यकीन कर लेना और फिर उस पर एक्शन भी ले लेना, और ज़न्नो गुमान से काम लेते हुए दूसरे के ख़िलाफ़ इकदाम भी कर लेना, ये कबीरा गुनाहों में से है। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल लदीना आमनु इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न इन्न बादज़्ज़्न इस्मुन, कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, बहुत ज़्यादा गुमान से परहेज़ करो, क्योंकि बाज़ गुमान, बाज़ सोचें, बाज़ ख्यालात भी गुनाह होते हैं। वो कौन से गुनाह हैं, इनके बारे में हमें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए। और अगर इस रमज़ान में रोज़े से जो तकवा हमें नसीब हो, उसकी बदौलत अगर हम अपनी इस बुराई की इस्लाह कर लें, तो इंशाअल्लाह कामयाबी के रास्ते और कामयाबी के दरवाज़े खुलते चले जाएंगे। और वो क्या है कि दूसरों के बारे में बुरा गुमान करना छोड़ दें। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। مرحبا بك رمضان رمضان